फोकस करना। नौ बजे में भाई लॉक दिख रहा है। लॉक दिख रहा है। दिख रहा है। क्या चीज़ पिन नहीं है पहले रजिस्टरिंग होगा या रैक में देखो, रैक में होगा या पर क्या पढ़ना है। हेलो हाँ अरे वो गया सीडी। ठीक है भाई, ये देखिए SSD लगा है, ये हार्ड डिस्क है और हमें प्रॉब्लम है यहाँ पे। ठीक है तुम इसको निकालते हैं, लेकिन निकाल भी लेंगे ज़्यादा तुम किस में यूज़ करूँगा। कैसे घूमना। ठीक है भाई देख, हमने SSD निकाल लिया है। ये M.2 SSD है जो कि ऑन बोर्ड में लगता है। इसे हम अलग से कोई एक्सटर्नल ड्राइव में यूज नहीं कर सकते। मेरा मोटिव ये था, इसको ये ऑप्टिप्लेक्स 3280 खोलने का मेरा मोटिव ये था कि हमें SSD निकालना था, क्योंकि ये इसमें बिट लॉकर लग गया है और इसे रिकवर करवाना है डाटा, और इसमें बहुत ही इंपॉर्टेंट डाटा है, तो इसका और कोई साधन है नहीं। तो हमने इसको निकाल लिया है। अब दोबारा हम इसको पैक करते हैं। ठीक है ठीक है, ये लॉक लगना चाहिए ये। ठीक है देखा, बहुत ही ईजी है। ये लॉक लग गया है, बॉडी पैक। अब इसको भी लगाना देख, बहुत ईजी है। ये दो पॉइंट को अंदर घुसाना, ठीक है, और ये लॉक है, लॉक को दबाएगा बस, ये लॉक हो गया। और इसको ये स्क्रू टाइट कर दे बस। तेरा सिस्टम रेडी। समझा।